Shreem Brzee, Shri Swarna Varahi Devi Namaha Om Shreem Brzee, an aspect of Lakshmi the goddess of wealth Shri is a radiant light being Swarna means gold Varahi Devi the goddess and Namaha I bow to you if you can, try to face the north direction when you chant, as that was explained as the direction for wealth. The words will be on the screen. And you can also watch the video as you chant. There are lovely images of Varahi uh, in different statues and, and drawings and things that are just so beautiful, as well as footage of Dr. Pillai and his retreat group. When they were visiting the different Varahi temples. So enjoy, open your heart, receive the blessings. Let's chant. Mm -hmm. श्रीं ब्रजी श्री स्वर्णवराहि देवी नमः ॐ श्रीं बली श्री स्वर्णवराहि देवी नमः ॐ श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं गृजी श्री स्वर्णवरायि देवी नमः ॐ श्रीं गृजी श्री स्वर्णवराय देव्यै नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवराय देव्यै नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवराय देव्यै

Nava Rai Devi Namaha Om Sri Buzzi Sri Swarna Varai Devi Namaha Om Sri Buzzi Swarna Varai

नमः ओम श्री स्वर्णवराई देवी नमः ओम श्री स्वर्णवराई देवी नमः श्रीं बलि श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं बलि श्रीं स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्री ீவரா நமீவரா நம வீஸ்ரா देवी नमः ॐ श्रीन्दली श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीन्दजि श्री स्वर्णवराय श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं हृ श्री स्वर्णवराय देवी नमः ீி ஸ்ரீ ஸ்வவராம் ஸ்ரீ ஸ்வரா

श्री देवी नमः ॐ श्रीजी श्री स्वर्णवराय देवी नमः स्वर्ण वराही देवी नमः ओम श्री देवी श्री स्वर्ण वराही देवी नमः ओम श्री देवी श्री स्वर्ण देवी नमः ओम श्री बलि श्री स्वर्णवराही देवी नमः ओम श्री बलि श्री स्वर्णवराही देवी नमः Shri Mudi, Shri Swarna Varahi, Devi Namaha. Om Shri Mudi, Shri Swarna Varahi, Devi Namaha. Om Shri. श्री स्वर्णवराई देवी नमः नम ओं बली श्री स्वर्णवराई देवी नम ओंदी श्री स्वर्णवराई देवी नमः ॐ श्रीं ब्रजी श्रीं स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्री ब्रजी श्री देवी யே நம ீதிர்ணவராம் மிரதினாயி देवी नमः ओम श्री नृजी श्री स्वर्णवराही देवी नमः ओम श्री नृजी श्री स्वर्णवराही स्वर्णवरहाई देवी नमः ॐ श्री वृधि श्री स्वर्णवरहाई देवी नमः ॐ श्री वृधि श्री स्वर्णवरहाई देवी नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवराय देवे नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवराय देव्ये नमः ॐ श्रीं बृजि श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं बृजी श्री स्वर्णवराय देवी नमः स्वर्णवरहाई देवी नमः ओम श्री देवी श्री स्वर्णवरहाई देवी नमः ओम श्री देवी श्री स्वर्णवरहाई स्वर्णवराहि देवी नमः ॐ श्रीं बली श्री स्वर्णवराहि देवी नमः ॐ श्रीं बलि श्रीं स्वर्णवरायी

स्वर्णवराहि देव्यै नमः ॐ श्रीं बलि श्री स्वर्णवराहि देवी नमः ॐ श्रीं बहि श्री स्वर्णवराहि देवी नमः ॐ श्रीं गजी श्रीं स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं गृजी श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्री हृदि श्री देवी नमः स्वर्ण देवी नमः ओम श्री ब्रजी श्री स्वर्ण देवी नमः ओम श्री ब्रजी श्री स्वर्ण ओ गि श्री स्वर्णवराई देवी नम ओजी श्री स्वर्णवराई देवी नमः Om Sri Vrindee Shri Vri, Swarna Varahi Devi Namaha Om Shri Vri, Shri Sri Swarna Varahi, Devi Namaha, Om Sri Mbuddhi, Sri Swarna Varahi, Devi Namaha, Om Sri Mbuddhi, Sri Swarna Varahi, ீவரா நம வீதினவரா நம சீ விரதிர்னவரா

स्वर्णवराय देवी नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवरायि देवी नमः ॐ श्रीं गृही श्री स्वर्णवराय श्री स्वर्णवराहि देवी नमः And be silent. Make your prayer to Varahi now. Pray for whatever you like for yourself, your family and friends, for the world. Goddess Varahi, Va, Va, come, come, come and help us. Come and protect us. Remove the evil from our lives. Not only the external evil, but the evil that resides in ourselves, that karmic negativity. That disallows us to receive the abundant blessings that you offer us, the abundant blessings that are our birthright. Offer your gratitude. For the blessings you have already received, and slowly and gently you can come back to yourself, and when you're ready. You can open your eyes.